भारत के किस राज्य में रेलवे लाइन नहीं है? ए उड़ीसा, बी तेलंगाना, सी मेघालय, डी कोलकाता। इसका सही जवाब होगा सी मेघालय। भारत में सबसे पहली ट्रेन कहाँ चली थी? ए कोलकाता, बी जयपुर, सी दिल्ली, डी मुंबई। अगर आप एक सच्चे देशभक्त हैं तो सरस्वती माता के लिए लाइक करके कमेंट में जय माता सरस्वती जरूर लिखें। सही जवाब होगा डी मुंबई।